खर्राटे कैसे और क्यों आते हैं, आइए इस वीडियो में 3D की मदद से देखते हैं। जब हम सोते समय सांस लेते हैं तब एयर विंड पाइप से होते हुए लंग्स में जाती है। हमारे गले की ये पतली मसल जो गले के नीचे की तरफ फैली होती है, जब हम जाग रहे होते हैं तब तक तो सब ठीक होता है, और जब हम सो जाते हैं तब हमारे गले की ये मसल्स रिलैक्स हो जाती है, जिसके चलते विंड पाइप से एयर जब पास होती है तो वाला नाम की ये पतली मसल्स वाइब्रेट होने लगती है, जिससे खर्राटों की आवाज आती है। कभी कभी ये मसल्स पूरी तरह से पैक हो जाती है, जिससे एयर पास ही नहीं हो पाती, और इसके चलते पेशेंट की या तो नींद खुल जाती है या माइंड को सिग्नल मिलने से इन नसों को फिर से नॉर्मल कर दिया जाता है, जिससे खर्राटों की आवाज कुछ देर के लिए बंद हो जाती है। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर करें।